हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे चैनल का नाम है जी जस्ट फॉर फन। इस पे फ़नी फ़न होगा और कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी मैं अपलोड करता रहता हूँ, कभी फ़नी वीडियो, कभी व्लॉग वगैरह कुछ भी। तो आज आप जैसे कि मेरी हालत देख रहे हैं, हालत इसलिए ऐसी बनाई हुई है कि अभी मैं अपने बाइक को सर्विस करने लगा हूँ। तो गाइस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। कोई रिस्पांस नहीं आ रहा गाइस आपकी तरफ से, कोई चैनल को सब्सक्राइब नहीं करता, लाइक नहीं करता। तो जल्द से जल्द मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब, लाइक, शेयर। और साथ साथ मैं आपको दिखाता हूँ कैसे बाइक सर्विस करते हैं, तो साथ रहिएगा जी। ये गाइस शैम्पू हम ले आए हैं, इससे कैसे सर्विस होगा आपको क्या पता बच्चों। इसमें पानी है जी, ये ब्रश, ये कपड़ा जिसके साथ हम साफ करेंगे, और ये वो पैप। अब आप सोच रहे होंगे कि इनके साथ कैसे सर्विस होगा। अब आपको नहीं पता, बच्चों को नहीं ऐसी बातें पता होती, तो साथ ही रहिएगा ना, सब पता चल जाएगा आज। गाइस ये है वो हमारी गाड़ी जिसे हमने अभी धोना है, तो सर्विस करना है। बहुत गंदी हुई है गाइस, नलाया के भी नहीं है, इसे गंदी हुई है इस वजह से। तो आज इसे कुछ करते हैं इसका काम। तो गाइस अभी धोने लगे हैं, तो साथ ही रहिए गाइस। मैं मोबाइल सेट कर लूँ, तो साथ साथ रहिए।
हम कर चुके हैं सर्विस अपने बाइक को। तो गाइस जैसा कि आप लोग देख रहे हैं थे मेरा चैनल तो मेरा व्लॉग, तो आज का व्लॉग बस यही था कि बाइक अपने सर्विस करनी थी, आपको दिखा दिया गया सर्विस करनी थी। और जैसा कि आपको बताया कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें गाइस मुझे। और मेरा टिकटॉक अकाउंट भी है, तो ये जो आपको इस साइड पे शो हो रहा है, तो इस अकाउंट पे जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा इससे सपोर्ट करें और वीडियोस को लाइक करें, व्यू दें वगैरह वगैरह वगैरह। तो आज का व्लॉग यहीं तक था, तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।